ये 4 चीज़ जो आप देख रहे हो, इसमें सबसे पहले सनसनी उटी लिखा हुआ है, जो नीम गिलोय की गोली आती है। इसे 2-2 गोली सुबह शाम लेनी है। त्रिभुवन कीर्ति रस, जो सबसे पहले आप नीम गिलोय देख रहे हो। नीम गिलोय आपको सनसनी उठी है, जो ये आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाएगी, वायरस के खिलाफ लड़ने के लिए अंदर जाके इम्यूनिटी पावर को बढ़ाती है। और त्रिभुवन कीर्ति रस, जो इसमें आपको शरीर में कीटाणुओं को मारने की क्षमता होती है और खांसी जुकाम बुखार से राहत देती है। और लवंगा बूटी, जो ये आपको गले में खराश, बार बार खांसी चल रही है, उसको खत्म करेगी। और इस गिलास में अपन ने खोजीवादी क्वाथ काढ़ा बनाया है, जो आप ये काढ़ा सुबह शाम ले सकते हो। और इससे आपको गले में खराश, खांसी जुकाम बुखार और वायरस जनित बीमारी से निजात मिलेगी। और रोज़ रोज़ की गोली दवाई खाने से आराम मिलेगा। और वायरस में जो परेशान हो गए हो गोली खाने इंजेक्शन लगवाने से, वो अभी इन्फेक्शन चल रहा है सर्दी का टाइम है, तो इससे फ़ायदा होगा, ज़रूर लें।